छिंदवाड़ा मौसम के मिजाज बदलते ही शहर में सर्दी खांसी की बीमारियों का दौर शुरू हो चुका है। जिला अस्पताल में मरीजों में बढ़ोतरी को लेकर काफी इजाफा हुआ। इसमें लगातार सर्दी खांसी और रिएक्शन से बड़ी संख्या में मरीज जिला अस्पताल बीमारी को लेकर पहुंच रहे हैं। जिला अस्पताल के डॉक्टर के द्वारा बीमारी से बचने के लिए सुझाव दिए गए। मास्क लगाकर रखें और एक दूसरे से दूर रहे, अपनी सावधानी बरतें। जिला चिकित्सालय के डॉक्टर ने क्या कहा, ये देखते हैं पूरी खबर। छिंदवाड़ा से जफर अली की रिपोर्ट।